इमाम ज़माना की सलामती के लिए एक दफ़ा सलावत भेजते हैं। لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويذع المستكبرين ويهلك ملوكهم ويستخلف آخرين والصلاة والسلام على رسول ثقلين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين نبينا سيدنا ابي القاسم محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما بقية الله في الارضين روحي وارواحنا لتراب مقدم الفدا ولعنة الله على اعدائهم اجمعين بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم افضل الاعمال امتي انتظار الفرج صلوات بھیج دے محمد والا حضرت شہید و شہدا ایام ماہ سفر اور غم اور مشکلات اور مصیبتوں کے دن جو اہل بیت پر گزر رہے ہیں ہماری بہرحال اسی سلسلے کی آج آخری جو ہے وہ نوکری ہے کہ بہرحال خدا ان چند دنوں میں جو حق تھا وہ تو ادا نہیں ہو سکا جو کرنا چاہیے لیکن بہرحال خدا اپنی بارگاہ قبول فرمائے اور ہمیں اس مقصد اور اس ہدف کی طرف بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ جس کے لیے ہمیں خلق کیا گیا ہے۔ ہر دور میں ہر انسان کی ذمہ داریاں الگ الگ ہیں اور ہر ایج میں ہر علاقے میں بھی اس کی ذمہ داری فرق کرتی ہے۔ بس اس کی کوشش یہ ہو کہ وہ اس مقصد کو پہچانے، اپنے امام کو پہچانے کہ جو اپنے وقت کے امام کی معرفت کے بغیر مر گیا وہ گویا جہالیت کی موت مرا ہے۔ امام رسول خدا کی یہ حدیث ہے اور پیغمبر گرامی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر اکرم بہرحال وہ ذات اقدس، وہ ذات کے جس کے لیے پروردگار نے پوری کائنات کو خلق کیا، وہ یہ فرما رہے ہیں کہ جو بغیر معرفت کے امام کے مرا وہ جہالت کی موت، جہالیت کی موت مرا ہے۔ یہ نہیں کہا کہ جو زندگی بغیر امام کے، نہیں، جو مرا، کیونکہ اصل میں موت جو ہے وہ انتقال کر رہی ہے ایک عالم سے دوسرے عالم کی طرف۔ اب جو جس حالت میں اس عالم میں مرے گا وہ دوسرے عالم میں ویسا ہی اٹھایا جائے گا۔ اس لیے یہ نہیں کہا امام نے کہ جس نے امام کے بغیر معرفت کی زندگی کی، نہیں، مرا۔ مرا کیسے ہے، یعنی اختتام کیا ہے اس کا۔ بھئی ہو سکتا ہے زندگی میں اپنی کچھ ہو، آس پاس کچھ ہو، مانتا ہو، معیار موت کا وقت ہے کہ یہ مرتے وقت کیسا ہے، یہی اس کا امتحان ہے کہ جیسے مرے گا، یعنی گویا موت کے وقت تک امام تک پہنچنا ہے۔ اگر نہیں پہنچا تو اس کا مطلب ہے کہ ادھر بھی یہ امام
फिर जिस इमाम के साथ मरा उसी के साथ उठेगा। ये बहुत ज़रूरी है। जो आइम्मा की ज़ात है, जो जिसे बार बार जहाँ पर ये रसूल फरमा रहे हैं, इमाम की मारिफत, इमाम यानी गोया पहुँचना जो है इस ज़िंदगी का मकसद, वो इमाम को पहचानना है। इमाम सिरात मुस्तकीम है, सिरात है, एहदिनस सिरातल मुस्तकीम, आप नमाज में पढ़ते हैं। अगर ये सिरात मिल गई तो वो जो सिरात है आखरत वाली, उस तक पहुँचेंगे, क्योंकि वो सिरात इसी सिरात का कंटिन्यू है, वो अलग सिरात नहीं है कोई। ऐसे नहीं कि उस पुले सिरात में जो गुजारा जाएगा, वो सिरात क्या है, वो इमाम है। अगर आज इमाम तक नहीं पहुंचे तो फिर वहां नहीं मिलेगा सिरात, नहीं चल सकते, नहीं कहां जाओगे, क्योंकि वही तो है जो जन्नत और जहन्नम को तकसीम कर रहा है। भाई पुले सिरात कहां है? बात तो देखें, बातें तो सारी वही हैं, जाविये अलग हैं बस। भाई पुले सिरात क्या कर रहा है? एक तरफ क्या है? जन्नत है। एक तरफ क्या है? जहन्नम है। तकसीम क्या कर रहा है? सिरात। कसीमुन नारो वल जन्ना कौन है? कहां जाओगे? अरे भाई कहां जाएंगे आप? अल्लाह अकबर या रसूल अल्लाह या अली। खुदा आप सबको सलामत रखे। कहां जाएंगे भाई? पहचाने तो सही इमाम क्या है, बगैर पहचाने मर गए वैसी खसारा है, उधर तो वैसी है। अब यही तो है जो उनको अलग कर रहा है। अब अगर इसी को नहीं पहचाना तो फिर वहां मामला संगीन है। यहां तो फिर थोड़ा आप कवर करके चल जाएं, थोड़ा सा वो करके चल जाएं, वहां मामला कुछ और है, वो आलम कुछ और है। इमाम हर आलम में अपने अलग तरीके से जो है वो ज़हूर करता है। हर आलम में इमाम का ज़हूर है। पैगंबर की ज़ात है ही थी कि आकर इन अनवार को उसी नूर से खल्क किया। और फिर ये जो पूरा आलम है, ये जो हम आज इस आलम में हैं, जो हमें नज़र आता है, ये थोड़ा बहुत चांद सितारे सूरज ये सब जो नज़र आ रहा है, ये बहरहाल एक आलम है। इस आलम का जो नूर है वो इमाम है। सूरज को रोशनी इमाम के वजूद से है। खूब अब आप बोलेंगे वहाँ से खिताबत के जुमले हैं। नहीं, खिताबत के जुमले नहीं हैं, ज़ियारत जामे कबीरा पढ़ें। ज़ियारत जामे कबीरा हमें बताएगी कि इमाम कहते किसे हैं। उसके अंदर हम पढ़ते हैं कि ये रहमत मौसूला हैं। यानी क्या? अब देखिए, जो रहमत है वो परवरदिगार की तरफ से है। अब परवरदिगार ने रहमत बांटी दुनिया में। अभी हम एक दूसरे पर रहम करते हैं, माँ बच्चे पे रहम करती है, हम साए पे रहम करते हैं, दोस्तों में, मोहल्ले में, लोगों से इंसान रहम करता है। कितने लोग हैं, कितना रहम होता है दुनिया में। अच्छा, आप दूसरी चीज़ों से भी रहम करते हैं, जानवरों पे भी रहम करते हैं, पत्तों पे भी रहम करते हैं, यानी रहम की दायरा कितना वसी है। और आप देख लें, अव्वल इंसानियत से लेके क़यामत तक कितने लोग रहम करेंगे। ये सारी रहमत जो है ये 1% है, और जो 99% रहमत है वो खुदा ने रहमतुल आलमीन को दी हुई है। रहमत दी हुई है, अब वो उसी में से है। अब बाकी जितनी रहमत है, अभी कहा ये रहमत मौसूला है, सारी रहमतें इनकी वजह से है, इनके वजूद से है। यानी आलम ये वास्ता फैज हैं। अगर ये ना हो तो खुदा तक पहुंचने का वसीला यही है। अब आपके जहन में आएगा वो खुदा मोहताज है, खुदा ना खास्ता, वो खुदा मोहताज तो नहीं किसी का, खुदा तो बेनियाज है। भाई बेनियाज ने ही
इनको नियाज दी हुई है। भाई बेनियाज है, बेनियाज है वो, आपसे मुझसे पूछ के थोड़ी देता है किसी को, आपको क्या तकलीफ है, वो जिसे चाहे दे, तो उसने खुद ही दी हुई है। कहा आना है, बाबुल्ला यही है, बाबे तौहीद यही है, यहीं से आओ, शॉर्टकट वहां नहीं मिलेगा, इन्हीं से हो। क्यों? हम तो, तुम हमें तो समझ नहीं सकते, वो खुदा कहता है, तो हमारे मजाहिर को तो समझो, यही है हमारा जिक्र, यही है खुदा कह रहा है, अल्लाह बे जिक्र अल्लाह तत्मइन्नल कुलूब, आगाह हो जाओ कि अल्लाह का जिक्र दिलों को इत्मीनान देता है। क्या कहा इमाम फरमाते हैं, नहनो जिक्रुल्लाह, हम अल्लाह का जिक्र है, यानी हमारा जिक्र करो, हमारा जिक्र करोगे अल्लाह तक पहुंच जाओगे, यानी खुदा ना खास्ता कोई, यहां लोग समझ नहीं पाए। दूसरी गलती, लोग समझा भी नहीं पाए। लोग कब समझेंगे, जब समझाने वाला सही हो। मसला यह है कि जब सही तरह नहीं समझाया तो हमारे अहले सुन्नत भाई या दूसरे फिरके लोग परेशान हो गए, यार ये इनको ज्यादा मानते हैं। भाई इनको ज्यादा नहीं मानते, अल्लाह की मानते हैं। या रसूल अल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद आले। भाई ये नहीं है कि इनको ज्यादा, भाई खुदा के मुकाबले में थोड़ी मानते हैं, खुदा के कहने पर मानते हैं। क्यों? क्योंकि कहा यही है, कुरान कह रहा है, कुरान क्या कह रहा है, खुदा कह रहा है कि मुझसे तुम मोहब्बत करते हो, अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो क्या करो, रसूल की इताअत करो। फिर रसूल को भेजा, वो सारी आप कुरान की बहुत आयतें हैं, मेरे पास वक्त नहीं कि मैं इतना ज्यादा आपको उसमें ले जाऊं। रसूल ने क्या कहा कि रसूल कह दो इनसे, कुल का लफ्ज इस्तेमाल है कुरान की आयत में, कुल सीगा अम्र है, यानी खुदा अम्र कर रहा है किसको, रसूल को, आपको नहीं कर रहा, मुझे नहीं कर रहा। ऐ रसूल कहो इनसे, कहो इनसे, कुल कहो, रसूल को कहा है, आपको मुझे थोड़ी कहा है, कुरान का मुखातिब रसूल है, रसूल से खिताब है, आयत रसूल खुदा से खिताब कर रही है, क्या कह रही है, कह दो रसूल इनसे कि मैं तुमसे रसालत का कोई अजर, कह दो, यानी शर्माओ नहीं, यानी ऐसी बात नहीं है, अम्र इलाही है पैगंबर को, कहो कि मैं तुमसे कोई अजर नहीं मांगता, इल्ला सिवाय मुवद्दत फिल कुरबा, ये खुदा का अम्र है। अब हम लोग गुमान में, हमें पता ही नहीं है, भाई खुदा ने किसी और से मुवद्दत कही नहीं, भाई खुदा ने कहा है, खुदा कह रहा है भाई मोहब्बत करो। अब खुदा के आगे इंसान की मजाल है, भाई अगर आप खुदा ना खास्ता किसी और की मजाल है तो कर ले, हम तो खुदा से बड़ा डरते हैं। क्यों? क्योंकि सब खुदा का है, निजाम खुदा का है, दुनिया खुदा की है, मालिक यौम दीन वही है, राजिक वही है, खालिक वही है, सत्तार वो है, जब्बार वो है, कहार वो है, भाई इतनी सिफतें, उसके आगे किसी की मजाल नहीं। परवरदगार जैसा तू कहता है हम वैसे ही करते हैं, हमारी कोई मजाल नहीं। तो अजीजाने मोहतरम मसला ये समझाया नहीं गया, समझाया नहीं, हमने सही नहीं समझाया कि ये जो हस्तियां हैं, ये हस्तियों को खुदा ने खुद बनाया ऐसा है कि इनको मोहब्बत करो, इनकी अतात करो, इनका जिक्र करो। क्यों? क्योंकि यह करोगे
तो हमें समझोगे, क्योंकि यही तुम्हें इबादत सिखाएंगे, यही तुम्हें सब देना सिखाएंगे। इनके अलावा कोई तुम्हें हम तक नहीं लाएगा, जो भी होगा वो अपनी तरफ लाएगा, हमारी तरफ नहीं। ये कमाल है, अल्लाह का वली है, इसलिए करबला उसकी बारिस तरीन मिस्ताक है कि इमाम ने करबला में खुदा को सजदा किया और बताया कि हुसैन अजीम है, हुसैन का हदफ अजीम है, लेकिन जिसके लिए हुसैन कुर्बान हो रहा है वो अजीम तर है, वो अजीम तर है। यही तो समझाना था इमाम हुसैन ने कि मैं आया क्यों हूं, मैं किस लिए पहुंचा हूं, मेरी कुर्बानी का मकसद क्या है। ला इलाहा इल्लल्लाह, कोई नहीं माबूद सिवाय उस। वो कैसा माबूद है कि जिसके लिए हुसैन अली अकबर दे रहा है, जिसके लिए अली असगर दे रहा है, कैसा खुदा है। तभी तो इमाम हुसैन ने फरमाया दो अरफा में कि ऐ परवरदिगार, जिसने तुझे पा लिया उसने क्या खोया, और जिसने तुझे खो दिया उसने क्या पाया। ऐने तौहीद है जिक्र इमाम, तभी तौहीदुल्लाह है। हम समझे नहीं, हम खुद नहीं समझे, हम लोगों को क्या समझाते। जब आप जाहिर है, आपको नहीं कह रहा, खुदा ना खास्ता बुरा नहीं मानिएगा, जब हम पढ़े लिखे लोगों को नहीं बिठाएंगे मिंबर पे, तो जाहिर है वो कहाँ लेके जाएगा आपको, कहाँ लेके जाएगा, जिसे जिसे खुद नहीं पता। भाई देखें, तलम्मुज इख्तियार करना पड़ता है, शागिर्द बनना पड़ता है। अब जो भी फील्ड है ना, कोई भी फील्ड हो, मतलब एक आपको मैकेनिक का काम भी सीखना है ना किसी को, बेटा गाड़ियों का काम, तो बैठते बैठे जाओ उस्ताद के पास कुछ दिन गुजार के आओ। उस्ताद के पास जाता है तो वो उसको नट पाना भी पकड़ना आता है। छोटे से काम के लिए उस्ताद की जरूरत है। इतना बड़ा काम, कौन सा काम है, जिसे अंबिया ने किया। भाई ये किसका काम है, मतलब ये मेरा काम थोड़ी है। अल्लाह ने अंबिया को भेजा, क्यों भेजा, लोगों को हमारी इबादत की तरफ लेकर आओ। ये बुतों की तरफ जा रहे हैं, ये सितारों की तरफ जा रहे हैं, ये आग की परस्तिश कर रहे हैं, इन्हें बुलाओ मेरी इबादत करें। अब उसकी तरफ बुलाने के लिए कोई आदमी कहीं से कुछ लिए बगैर कैसे आ गया। अच्छा वो तो आ गया, सुनने वालों को और सलाम, वो भी सुनते रहे, और जब गड़बड़ हो गई तो बोला ये क्या हुआ। भाई पहले दिन से कह रहे थे कि कम से कम लोगों की शख्सियत पे मत जाए। जाने मोहतरम, इस्लाम शख्सियत परस्ती नहीं सिखाता। ये हस्तियां मुख्तस हैं इस्लाम में, जिसे हम मासूम कहते हैं। उसके अलावा मासूमीन ने भी मयार दिए हैं, जिनको हम मानते हैं ना वो इन मयारात पर हैं, जिसकी वजह से हम मानते हैं। हम हजरत अब्बास को क्यों मानते हैं इतना, क्योंकि मासूम ने मयार दिया। छठे इमाम ने खुद हजरत अब्बास की तारीफ की है, हजरत अब्बास की सिफात बयान की, ज़ियारत बयान की, उनके लिए हदीसें बयान की। तो हजरत अब्बास का मकाम, गो के मकाम था क्योंकि अपने इमाम की अतात कर रहे थे, वरना और भी भाई थे इमाम हुसैन के। मयार दिया, अब जब मयार दिए जाएं तो फिर शख्सियतें नहीं होती, मयार होता है। अब जब आपको मयार दिया जाए कि देखें ये ना देखो, मौला फरमाते हैं कि कौन बोल रहा है, ये देखो क्या बोल रहा है। तो अब जब क्या बोल रहा है तो क्या बोलना चाहिए था, ये अब क्या बोल रहा है तो मतलब जो भी बोले। भाई जो इमाम ने फरमाया है क्या उसी तरीके पे है, उसी तरीके पे है, नहीं है। मैं आपको इतने दिन से जहमत दी दूसरे निज़ाम को समझाने के लिए कि वो जो फिरौनियत का निज़ाम, वो जो यजीदियत का निज़ाम, वो निज़ाम है, वो शख्स नहीं है। और ये निज़ाम रुका नहीं है, शिकस्त खाया, शदीद शिकस्त खाई, लेकिन फिर आ गया। अब एक अपनी पूरी नई फॉर्म में आया है, बोल नहीं रहा यजीद है, बोल नहीं रहा फिरौन है,
तो कैसे पहचानेंगे? अहले बैत ने मयार दिए, मयार दिए। इमाम ने क्या फरमाया? मिसली, मेरे जैसा, इस जैसे की। अब इसमें क्या है? पूरा मयार है। फासिक है, फाजिर है, शराबी है, नशा, खुद नहीं अकेला, पूरे सिस्टम को उसी तरफ लेके आता है। तो अब वेस्ट का सिस्टम, अब पूरा जो सिस्टम पूरी दुनिया पे जो हाकिम होने की कोशिश कर रहा है, क्या है? फासिक है, फाजिर है, नशे की तरफ पूरी दुनिया को लेके आ रहा है, करप्ट है, बेहयाई है, बुराई है, महरम नामहरम खत्म कर रहा है, हलाल हराम खत्म कर रहा है, पूरा पूरा मयार दिया। अब ये जो पूरा निजाम, पूरी दुनिया का निजाम जो हाकिम है, जिसमें इकोनॉमिक्स भी है, पूरे दुनिया का वर्चुअल सिस्टम है, पूरे दुनिया का मीडिया, ये चंद कंपनियों के कब्जे में पूरी दुनिया का मीडिया है, पूरे दुनिया का निजाम, न्यूज चैनल, इंटरटेनमेंट चैनल, एनिमेशन, कार्टून, न्यूज़पेपर, मैगजीन, इंस्टाग्राम, फेसबुक, यूट्यूब, सब इन्हीं का है, सब इनका है, पूरा निजाम इनका है। आप बोले नहीं हमारा है, हम भी अपलोड करते हैं। अच्छा, कासिम सुलेमानी की तस्वीर अपलोड करें, करें, अकाउंट एक महीने के लिए डिसेबल। क्यों? इन्होंने दिखाया हमारी हाकमियत है, हम समझ नहीं रहे। यानी एक शख्सी तस्वीर से क्या मसला था इन्हें? इन्हें पता था ये तस्वीर वाला दूसरे सिस्टम का है, ये दूसरे सिस्टम का है, ये हमारे सिस्टम का नहीं है। अब आप लान तान अपलोड करते रहेंगे, कभी नहीं हटाएंगे। क्यों? क्योंकि ये इनके सिस्टम की है, ये इनके सिस्टम की, हम समझ ही नहीं रहे। ये इनके जो इनके सिस्टम की उसे आने देंगे, हमें पता नहीं क्यों बचा के रखा है, छोड़ नहीं रहा, समझ में नहीं आ रहा इन्हें, या इनके आंखों के आगे अंधेरा आ गया जैसे शबे हिजरत में आ गया था, अंधेरा है। खुदा जिसे चाहे जहां चाहे बचा सकता है, जहां चाहे आवाज, क्योंकि बहरहाल ये जहां अपनी ताकतें समझते हैं वहां उसकी ताकतें भी चल रही हैं। अजीजाने बहुत, अब इतना बड़ा सिस्टम है ये, अब आपको समझ में आया, आपके हाथ में भी सिस्टम इन्हीं का है, आपके घर में सिस्टम, सब इन्हीं का सिस्टम है। आप मोबाइल ऑफ कर लें, आप समझेंगे पता नहीं होगा, आप मोबाइल ऑफ कर भी घूमते रहें, ये पूरा डाटा दे देगा कि ये शख्स कहाँ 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 गया है, इतना दकीक सिस्टम है। आप बच्चे को मोबाइल दें, बच्चा जब मोबाइल को देखकर गेम खेलेगा तो जो ऐड आएंगे, एडवर्टाइजमेंट, वो बच्चे के हिसाब से आएंगे, वही मोबाइल वही गेम आप खेलें कोई और ऐड आएगा। इसे कैसे पता बच्चा खेल रहा है बाप खेल रहा है? कैसे पता? फेस रिकग्निशन कर रहा है। बहुत दकीक सिस्टम है जाने मोहतरम, हमें तो पता नहीं किन बातों में उलझा दिया गया, इधर उधर उधर हमें समझाया ही नहीं गया। अब ये जो इतना बड़ा सिस्टम है, अब कौन है? वही फिरौनियत है, वही यजीदियत है, बेपर्दगी, बेहयाई, बुराई, ये सब क्या है? फिरौनियत का सिस्टम है। अब इतना बड़ा सिस्टम, ठीक है, अब इसके मुकाबले में क्या हो? इसके मुकाबले में क्या हो? खामोश हो जाएं या कोई सिस्टम होगा? तो यकीनन उस वक्त भी यजीद हाकिम था सारी मुमलिकत पर, एक मुमलिकत पर नहीं, सारी मुमलिकत, इस्लाम बहुत फैला हुआ था, दूर दूर तक इसने सब अपने सिस्टम ले लिया था कब्जे में। तो कौन आया उसके मुकाबले में? अल्लाह का वली आया, चाहे देखने में थोड़े ही थे लेकिन अल्लाह का सिस्टम था, आया। अब इस इतने बड़े सिस्टम के मुकाबले में कौन आएगा? कौन आएगा? अल्लाह का वली। तो अब अल्लाह का वली अगर गैबत के पर्दे में है तो क्या हम सोते रहें? तो कुछ तो करना है, तो फिर कोई तो सिस्टम डेवलप करना पड़ेगा ना जो इसके मुकाबले में आए। अब अगर कोई एक सिस्टम आज के दौर में उस इमाम के सिस्टम के करीब है या इमाम के सिस्टम तक पहुंच रहा है तो वो किसके मुकाबले में है? यजीद और फिरौन के मुकाबले में है। और अब अगर कोई शख्स आए, इसी मेंबर पे आए,
और उस सिस्टम जो इमाम की तरफ बढ़ रहा है उसके खिलाफ बातें करे। नहीं समझे आप लोग? यानी कौन सा सिस्टम है इस टाइम जो इमाम की तरफ लेके जा रहा है? मलेशिया, सऊदीया, कोई और दुनिया का सिस्टम? भाई मुसलमानों की बात करेंगे, काफिरों की तो बात करने से रहे, काफिर थोड़ी इमाम के पास जाएगा, मुसलमान। तो अब अगर ये मराजेइन का सिस्टम, मर्जियत का सिस्टम, अगर ये इमाम की तरफ बढ़ रहा है, इमाम की तरफ लेके जा रहा है, और अब कोई आए इसी मिंबर पर मराजे को बुरा भला कहे, तो फिर ये किस सिस्टम का नुमाइंदा बैठा है यहां? इमाम का या यजीद का? अब आप बोलेंगे यार मौलाना आप कैसी बातें कर रहे हैं? भाई कैसी क्या बातें कर रहे हैं, नाबीना है, कबूतर की तरह आंख बंद करके बैठ जाओ कि बिल्ली नहीं खाए तुम्हें, यानी नाबीना है, साफ नजर आ रहा है, अजहर में ना शम्स है कि मर्जियत का निजाम फिरौनियत के मुकाबले में खड़ा हुआ है पूरी दुनिया में। इराक से बाहर निकाल दिया, सीरिया से बाहर निकाल दिया, हर जगह यही निजाम है, यही सिस्टम है, यही सिस्टम को ताबे करने वाले शहीदों के खून के कतरे हैं जिन्होंने आपके नजफ से करबला के रास्ते की हिफाजत की हुई है, जिन्होंने रोजों की हिफाजत की हुई है। मैंने आपने थोड़ी की है, हम तो चले जाते हैं आराम से, वो तो बहरहाल अभी कोरोना वायरस और सेहत की वजह से वो नहीं आने दे रहे, वरना उन्हें कोई मसला नहीं है, वो तो आपकी सेहत का ख्याल रख रहे हैं कि दुनिया से लोग आएंगे मरीज हो जाएंगे। जाहिरी ने इमाम हुसैन की हिफाजत भी फर्ज है, जहां ज्यारत वाजिब है वहां जाहिर की हिफाजत भी फर्ज है। तो जैसे आप जब जाते हैं और वो कितने खादिम हैं जाहिरों के, वो आपको थकने नहीं देते, आपको प्यासा नहीं होने देते, आपको तकलीफ नहीं देते, क्यों? क्योंकि जाहिर इमाम हुसैन है, वो नहीं चाहते कि जाहिर इमाम हुसैन बीमार हो, ज़ईफ हो। आप अभी भी जाहिर ही हैं अगर नहीं जा रहे, आप जाहिर हैं, आप जाना चाहते थे नहीं जा रहे, वो नहीं कि वो नहीं आने दे रहे, वो इसलिए नहीं आने दे रहे कि वो आपकी अहमियत को समझते हैं, और जब तक अरबईन नहीं होगा उनकी ये खिदमत आपकी खिदमत हो रही है। अज़ीज़ाने मोहतरम, आप तब तक अरबईन जब तक आप अपने घरों में बैठे हुए हैं आपकी वो खिदमत कर रहे हैं, वो जाहिर है, वो जानते हैं कि इमाम हुसैन के जाहिर की खिदमत कैसे की जा सकती है। अब वो जो सिस्टम है जिसने पूरा ये सब किया हुआ है, तो ये सिस्टम तो है कि जो इमाम की तरफ बढ़ रहा है, जाहिर है इसमें सारी चीजें परफेक्ट नहीं है, जाहिर है परफेक्ट तो इमाम का सिस्टम होगा, ये उस तरफ बढ़ रहा है, तो जितना फीसद भी बढ़ रहा है तो मुकाबले में तो यजीद के है, मुकाबले में तो फिरौन के है, तो अब हमारा क्या फर्ज बनता है? अब कोई आए इनके खिलाफ बात करे, अब आप क्या बोलेंगे? नहीं, मौला का जाकिर है, छोड़ दो, मौलाना खतीब है, कोई भी हो, चाहे लिबास में हो, धोखा मत खाइएगा लिबास की वजह से। मयार, मैंने कहा मयार वो है जो अहले बैत ने दिया है, मैं मयार नहीं हूं, अगर मैं भी उसी रास्ते पर हूं तो बिस्मिल्लाह, नहीं तो हटा दे, वो मयार है, मैं मयार ही नहीं हूं। असल इस्लाम शख्सियत परस्ती को खत्म कर देता है, तकवा मयार है, हक बोलना मयार है, हालात को समझना मयार है, और अगर कुछ समझना भी है तो कम से कम इन मराजे को देखें ये क्या कह रहे हैं। जब वो कह रहे हों कि दूसरों के मुकद्दसात की तोहीन नहीं करो, नहीं करो भाई, अकीदा थोड़ी तब्दील करवा रहे हैं आपसे, भाई तोहीन नहीं करो, भाई जाहिर है वो बेहतर जानते हैं, वो पूरी दुनिया को कफे दस पे देखते हैं, उनके लिए दुनिया ऐसे है जैसे उनके हाथों के अंदर है, क्यों? क्योंकि इमाम ने हाथ रखा हुआ है, इमाम ने हाथ, आप क्या समझ रहे हैं ऐसे भी चल रहे हैं वो, बगैर सोचे समझे चला रहे हैं, दुनिया चल रही है, दुनिया को चला रहे हैं, और आप यहां गली कूचों में बैठे हुए पता नहीं क्या कर रहे हैं। समझे जाने मोहतरम, यहां पर किसी से नाराजगी नहीं है, लेकिन हमें आप यूं कह लें कि अच्छे अल्फाज अगर मैं इस्तेमाल करूं अदब एहतराम के साथ, हमें इमाम तक पहुंचने में रोका जा रहा है, ताखीर की जा रही है,
ताकि ये देर से पहुंचे। क्यों? क्योंकि इनके दिल में इश्क है। ये ईमान के नाम पे आते हैं, ये किसी के नाम पे नहीं आते मजलिस में। लेकिन इनको रोको और हम खुद ताखीर कर रहे हैं। तो हम समझें अज़ाने मोहतरम इमाम क्या है। जब इमाम समझ में आएगा तो इमाम का निज़ाम भी समझ में आ जाएगा। अब इसमें हमें सब ख़त्म करना है अज़ाने मोहतरम, ये नफ़रतें, ये लड़ाइयाँ। आप यकीन करें, जो भी आपस में इख्तलाफ पैदा करे, आप समझ लें वो अल्लाह की तरफ नहीं लेके जा रहा। जब कुरान में खुदा कह रहा है कि तफरका नहीं करो, तफरका नहीं करो, क्यों तफरका करते हैं? क्यों नहीं समझते? हो सकता है किसी की बात किसी को बहुत कम समझ में आए, ज़्यादा समझ में आए। अहले सुन्नत, आयतुल्लाह उज़्मा सिस्तानी हफ़ज़हुल्लाह फरमाते हैं, अहले सुन्नत तुम्हारे भाई नहीं, तुम्हारा नफ्स हैं। यानी तुम्हारे इतने करीब हैं वजूद के। खूब आप इसका एहतराम करें, आप सबको जमा करें और इमाम ज़माना की तरफ लेकर आएँ। असल हदफ तो इमाम है, तो इमाम की तरफ कौम को तैयार करें। जाने मोहतरम, बहरहाल आपका मैंने वक्त लिया और बहुत तेज़ी से वक्त जो है वो गुजर जाता है। बस कुछ थोड़ी सी चीज़ें कि हम अपना सोसाइटी में रोल प्ले करें। चाहे आप स्टूडेंट हैं, चाहे आप टीचर हैं, चाहे आप वालिद हैं, चाहे आप फर्जंद हैं, चाहे आप वालदा हैं, आप बीवी हैं, माँ हैं, जो भी हैं, आपका किरदार जो भी है, आपको सोसाइटी में अपना किरदार अदा करना है। दूसरा, आपको अपनी सोसाइटी को रिफॉर्म देना है, उसको बढ़ाना है, बेहतर करना है, उसमें आपका क्या किरदार है, उसमें आप एक दूसरे के साथ क्या कर सकते हैं। अकेला कमाल पे पहुंचना कोई कमाल नहीं होता। आप अकेली इबादतों पे कमाल पे जाएं, आपके घर वाले ना पहुँचें, कोई फ़ायदा नहीं है। आपके दोस्त अहबाब ना पहुँचें, आप अकेले फाइनेंशली ग्रो कर रहे हैं, आपके रिश्तेदार आपके दोस्त अगर फाइनेंशियली गौरव नहीं कर रहे तो सही नहीं है। आप सबको लेके चलें और अपनी सोसाइटी को इल्मी तौर पर, अमली तौर पर इमाम के लिए तैयार करें। अब उसमें पहली चीज़ हमारा अपना घर है। हमारा घर में किरदार क्या है? मस्जिद में मैं बहुत अच्छा हूँ, इमाम बारगाह में बहुत अच्छा हूँ, हो सकता है ऑफिस में बहुत अच्छा हूँ, लेकिन घर में अच्छा ना हूँ। घर में अपनी जौजा के साथ अपने वालदैन का एहतराम ना करता हूँ उस तरह। हुकूक क्या है मेरे वालिद के? आगे कदम ना बढ़ाओ, रिसाला हुकूक में है। वालिद की तरफ उंगली से इशारा ना करो, वालिद को उसके नाम से ना पुकारो, वालिद अगर कमरे में आए तो खड़े हो जाओ। क्यों? रिसाला हुकूक है, आयमा ने हुकूक बयान किए। इसी तरह मियाँ बीवी के हुकूक हैं, उस्ताद शागिर्द के हुकूक हैं, हमसाय के हुकूक हैं। पहला हुकूक हमसाय का हद अकल यह है कि उसके लिए दुआ करो। हम दुआ करते हैं अपने हमसाए के लिए। वो खातून जन्नत जो अव्वल व आखिर पूरी दुनिया की खातून, वो 40 हमसायों के लिए रात को दुआएं करती थी। हम दुआ करते हैं। तो मसला यही है कि देखिए, हम अभी सोसाइटी में रिफॉर्म नहीं ला पा रहे, हम सोसाइटी तब्दील नहीं कर पा रहे। इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता आपका मज़हब से, कोई भी फ़िरका हो, कोई भी मज़हब हो, इंसानियत इंसानियत है। हम सिला रहमी, मोहब्बतें, पॉजिटिविटी, नेगेटिविटी माशरे में कितनी पाई जाती है। इंसान दूसरे के बारे में नेगेटिव सोचता है, ज़रा सा कुछ हो जाए तो कहता है ओहो इसने किया होगा, उसने सोचा होगा। क्यों नेगेटिविटी है? क्योंकि माशरे में नेगेटिविटी भरी जा रही है। मीडिया अपना किरदार अदा कर रहा है इसमें ठीक ठाक। हमें अपने आप को पॉजिटिव, जब आप पॉजिटिव सोचेंगे तभी आप पॉजिटिव काम करेंगे। आप घर से निकलते वक्त या किसी से मिलते वक्त नेगेटिव रहे तो आप कोई अच्छी बात भी कर रहा होगा तो भी आप बोलेंगे नहीं नहीं ये तो गलत सोच रहा है, इसके कोई और इसका मकसद होगा। ऐसे ही आजकल तो कोई किसी की भलाई भी करे तो इंसान शक करता है, पता नहीं क्यों कर रहा है। तो आगा दुलाबी कहते थे, घर से निकलते वक्त मोहब्बत से निकला करो। और वो इतने बुजुर्ग हो गए थे तो कहा, अभी तक मेरी जौजा मेरे जूतों को सीधा कर कर मुझे घर से खुदाफेस करती है। क्यों? कहा कि घर से जब निकल रहे हो नहीं पता वापस आओगे या नहीं, तो लड़कर मत निकलो, गुस्से होके मत निकलो, कहर कर कर मत निकलो, पता नहीं इसी हालत में मर जाओ। मोहब्बत से घर से, कितनी छोटी सी बात है लेकिन हम इस पे तवज्जो नहीं देते। अज़ीज़ान-ए-मोहतरम,
आयतुल्ला बाउद्दीनी मस्जिद में बैठे हुए थे, तालिब इल्म था, आया बीवी से नाराज़ होके आया और बड़ी आके मस्जिद में बैठा, तो उसने कुछ पूछा नहीं, आगा बाउद्दीनी को वैसे ही नज़र आ जाता था, तो कह लेंगे कि इन दरसों का इन इबादतों का कोई फ़ायदा नहीं है जब घर में तुम नाराज़ होके आए हुए हो। अब कितनी सादी सी बात, तो सादी सी है लेकिन यही सादी सी बात होती नहीं है आदमी से। रजब अली खयात शख्स कहता है कि मैं उन्हें लेके जा रहा था दर्स पे, मेरी ड्यूटी होती थी, मैंने कहा मेरा बेटा बहुत, मेरी बीवी शदीद अलील है, बहुत बीमार है, डॉक्टरों की समझ में नहीं आ रहा क्या बीमारी है क्या है। तो उन्होंने कहा कि डॉक्टरों की दवा से कुछ नहीं हो सकता। तो कहा कुछ तो आप करें, कह रहे दुआ से भी कुछ नहीं होगा। कहा क्यों? कहा उसने तुम्हारी गैर मौजूदगी में तुम्हारे बच्चे को, उसका भी बच्चा है लेकिन उसे बहुत गलत तरीके से मारा, उस बच्चे की आह ने तुम्हारी बीवी को बीमार कर दिया है, तो क्या करूं? कहा बच्चे को कुछ खिलौने दो, छोटा बच्चा है, खिलौने दो, चीजें दो, फिर उसको माँ के पास लेके जाओ। हमें पता ही नहीं है हमारी पकड़ कहाँ है जिंदगी में, हमारी मुसीबतें हमारी कब आज होकर कहते हैं मौलाना पूरी जिंदगी में मुश्किल है। क्या मुश्किल है? ढूंढे, मुश्किल आपके अतराफ में है। खुदा थोड़ी चाहता है आपको तकलीफ दे, वो तो खालिक है। उसने तो कहा कि मैंने पूरी दुनिया को तुम्हारे लिए बनाया है मगर तुम्हें अपने लिए बनाया है। अब अगर हमसे अगर कुछ नहीं है तो उसका मतलब है कि भाई या तो हम उसकी हिकमतों को समझें और ये भी दुआ मांगे ना कि उसकी हिकमत समझ में आए। बहुत अगर इंसान की जिंदगी में एक हादसा होता है, एक वाकया होता है और उसको कई अरसे के बाद समझ में आता है, ओ ये इसलिए हुआ था, इसलिए हुआ था। अब वक्त, कई लोगों को साल लग जाते हैं बाज़ औक़ात वाक़े को समझने के लिए। तो आप अपने आप को इस काबिल ले आए ना कि जब वाक़या हो रहा हो तो ज़मीन फट जाए और हकीकत आपको पहले ही नज़र आ जाए, कैसे समेटेंगे? ज़ाहिर है अपने आप को उस काबिल करना पड़ेगा। जाने मोहतरम सादा आदमी इमाम को नहीं चाहिए, थोड़ी सी मेहनत तो करनी पड़ेगी, थोड़े वाजिबात अच्छे करें, कुरान की तिलावत, कोई तिलावत करें। अब देखें इबादतें अपनी जगह पर हैं सारी, लेकिन जब आप कोई इबादत कर कर इमाम को हदिया कर दें, अब एक तस्बीह पढ़ के सलावात की अगर आप इमाम को हदिया कर दें तो इमाम आपको खाली छोड़ेंगे, अल्लाहुम्मा सल्ले अला अजीज़ाने मोहतरम। खूब एक आलम दीन ने एक शख्स से कहा कि कुछ और चीज़ें भी पढ़ने को कहीं, लेकिन कहा कि 5 कुरान की आयात डेली पढ़ के इमाम को हदिया कर दो। अब इसमें कोई मुश्किल काम है? कितने व्हाट्सएप के मैसेजेस हम पढ़ते हैं सुबह शाम, फेसबुक के स्टेटस पढ़ते हैं, 5 कुरान की आयतें पढ़ने में कितनी देर लगती है? तो हम कुछ तो करें इमाम के लिए भाई, कुछ करेंगे तो आपके पास कुछ तो होगी, मौला ये मैं करता था आपकी सिर्फ आपकी खातिर। तो अपनी ज़िंदगी में बनाएं कि हम इमाम के लिए क्या करें। अजीज़ान मोहतरम बहरहाल इमाम की तड़प बड़ी ज़रूरी है, ये तड़प होगी तो ही इंसान किसी कमाल पे पहुँचेगा। अल्लामा बहरुल उलूम के बहुत बड़े आलम दीन सैयद बहरुल उलूम अपने ज़माने के, कि यहाँ तक के बाज़ उलमा बयान करते हैं कि जो आलम बरज़ख जो जन्नत है उसमें, उसमें कुछ लोगों की ड्यूटियाँ ऐसी हैं कि उनकी रूहें कभी भी नहीं आईं। कुछ लोगों के पास इल्म था, अल्लामा तबतबाई के भाई के पास इल्म था, वो रूहों को बुला लेते थे, वो कभी भी अल्लामा बहरुल उलूम की रूह नहीं आई। उसकी वजह क्या थी? उसकी वजह ये थी कि इनकी आलम बरज़ख में नौकरी ऐसी है कि वहाँ से हट ही नहीं सकते। क्या नौकरी? इन्होंने पैगाम भिजवाए, उलमा बयान करते हैं कि इन्होंने कहा कि हम मौला अली के दरवाज़े के निगहबान हैं, हम जो है वो हमारे पास वक्त ही नहीं है, हम कहाँ हैं उस मकाम पे। और दुनिया में बहरहाल उनके अपने मकामात सारे,
उनसे पूछा एक दफ़ा, अल्लामा तबतबाई ने इस बात को मशहद मुकद्दस में उनसे किसी ने पूछा तो उन्होंने कहा कि फ़लाने आलम दीन उनके साथ मिर्ज़ा कुम्मी, जो कि कुम में शेखैन कब्रिस्तान में दफन है, मिर्ज़ा कुम्मी जिनके लिए ये कहा जाता है, ख़ुद उनका मकाम ऐसा है कि कुम के मामलात मेरे से हल करवाया करो, बीबी मासूमा के पास नहीं जाया करो, वो आलम की शफाअत के लिए हैं। वो उनके हम क्लासी थे, साथ उठते बैठते थे, पढ़ते थे। ये कह रहा है मैं बाद में गया अतबात यानी नजफ ज़्यारतों पे, तो कुछ लोग बैठे हुए थे, जब लोग कम हो गए तो मैंने उनसे कहा कि हम दोनों साथ पढ़ते थे, हम मुबाइसी भी थे, लेकिन जो आपके पास है वो हमारे पास नहीं, माजरा क्या है? हालांकि ख़ुद भी बड़े मकाम पे थे, लेकिन जो आपके पास है वो हमारे पास नहीं। तो कहते हैं उन्होंने कहा कि मैं, मेरी आदत थी रात को मैं शब में मस्जिद कूफा में इबादत करता था और सुबह जो है वो दर्स पे आ जाता था। एक रात मैं मस्जिद कूफा जा रहा था तो तूफ़ान सी आंधी सी आई और अंदर से मुझे ये एहसास हुआ कि मुझे मस्जिद सहला जाना चाहिए। मस्जिद सहला मस्जिद कूफा से पहले है जहाँ अंबिया के मकामात हैं और वो वक्त के इमाम से मुख्तस है, मखसूस है। कहा मेरा खिंचाव हुआ कि मैं मस्जिद सहला जाऊँ। मैंने कहा नहीं नहीं, मैं रोज़ वहीं जाता हूँ, मैं वहीं जाऊँगा। कहा तूफ़ान आंधी ने मुझे मोड़ दिया, मैं मस्जिद सहला गया। मैं मस्जिद सहला में जैसे ही दाखिल हुआ और वहाँ पर मैं नमाज इबादत में, तो मैंने देखा कि कोई शख्स मकाम इमाम ज़माना पे बैठा कुरान की तिलावत कर रहा है। कहा मैंने ऐसी तिलावत कभी नहीं सुनी। उस तिलावत ने, उस चीज़ ने मुझे खींचा। जब मैं करीब हुआ, रात थी, तारीकी थी, थोड़ा खौफ भी था, जब मैं और हुआ तो मुझे आवाज़ दी, मेहदी नाम था इनका भी, मेहदी बहरुल उलूम। कहा मेहदी हमारे करीब आओ। कहा मैं थोड़ा सा आगे बढ़ा। कहा दोबारा कहा कि हमारे करीब आओ। कहा मैं थोड़ा और आगे बढ़ा तो इमाम थे, इमाम ने फरमाया कि देखो अदब का तकाजा ये है, जब बुलाया जाए तो आ जाओ। कह रहे हैं मैं करीब आया, इमाम ने अपना सीना मेरे सीने से लगाया, सत्र सीने से इल्म सीने को दिया। कहा ये सब उस अता की देन है। अरे इमाम कहाँ पहुँच गए लोग तारीख में। हम बहरहाल हम खताकार हैं, ज़्यादा मोहतरम गुनाहगार हैं, हमारी आँखें गुनाहगार हैं, लेकिन बहरहाल तड़प तो होनी चाहिए कि कब देखेंगी ये आँखें मता तराना व नराखा, कब आप हमें देखेंगे, कब हम आपको देखेंगे। अज़ीज़ुन इलैया दुआ नुदबा पढ़ते हैं आप लोग माशाल्लाह। मैं पूरी मखलूक को देखता हूँ मगर आपको नहीं देखता। गम नहीं है, अफसोस नहीं है, परेशानी नहीं है। अभी मैंने यहाँ मजलिस में आना और मैं ना आऊँ, आप बोलेंगे कहाँ रह गए मौलाना, इधर देखेंगे उधर देखेंगे, कोई गाड़ियाँ देखेंगे कोई यहाँ देखेंगे, पाँच मिनट भी देर हो जाए। और एक शख्स 1187 साल हो गए नहीं आया, हम तड़प ही नहीं रहे, हम कभी घड़ी देखते ही नहीं हैं, हम कभी कैलेंडर ही नहीं देखते। मौला आज भी नहीं आए, टाइमर लगा होना चाहिए जिंदगी में, कब आएंगे आप? ये सब मजलिसें किस लिए हैं, ये महफिलें किस लिए हैं जाने मोहतरम, किसके लिए? मेरे लिए, आपके लिए, अंजुमन के लिए, ट्रस्ट के लिए? नहीं, इस सब का असली अजादार वही है, इस सब का असली साहिब वही है, मालिक वही है। हम लोग खोखले हैं,
हमारे पास कुछ नहीं है जा रहे मोहतरम, हम जमा इसलिए होते हैं कि शायद वो आ जाए, किसी दिन नजर आ जाए। कब तक ये जिंदगी बगैर उसके गुजरेगी? ये सितारे जिंदगी के गुरूब हो गए और वो ना आया, क्या होगा? कहाँ है वो जिंदगी में? बहुत ज़रूरी है जाने मोहतरम। अगर इमाम, हम भी जब कुम गए थे हमें भी यही था कि शायद कुम की गलियों में इमाम मिल जाएगा, लेकिन हम भी जाके कुम में गुम हो गए। लेकिन ये भी खुद उनका लुत्फ रहा, करम रहा कि उन्होंने हमें इस्तेमाल किया कि जाओ लोगों में और लोगों को हमारी मोहब्बत की तरफ बुलाओ। ये खुद उनका करम है, इसमें हमारा कोई कमाल नहीं है। या मेहदी, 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 वज़ादारण मोहतरम। बहरहाल इमाम को पहचाने, वक्त बहरहाल बहुत तेज़ी से आगे की तरफ निकल गया। खुदा करे कि बहरहाल हमारी इन सदाओं को, इन जज्बात को हमारा इमाम सुन रहा, देख रहा। कुछ मसाइब ऐसे हैं कि जिन पर कहते हैं उलमा के इमाम ज़माना आते हैं। बहरहाल आज हम भी उन मसाइब का सहारा लेते हैं, शायद आज हमारी मजलिस में इमाम आ जाए। अस्तारा ने मोहतरम, गाजी अब्बास के मसाइब ऐसे हैं, जिसे मौला ने ख़ास तौर पर इमाम हुसैन के लिए मांगा हो, उसका गम ऐसा है। उलमा कहते हैं इमाम ज़माना तशरीफ़ लाते हैं। चचा अब्बास ने कुर्बानी ऐसी दी है कि आइम्मा खुद उनकी तारीफ करते हैं। आयतुल्लाह शम्सुद्दीन बयान करते हैं एक आलिम रब्बानी को कि वो करबला पहुंचा, रात हो चुकी थी, जैसे ही हरम हज़रत अब्बास में गया तो देखा दरवाज़ा बंद है, सुबह आना। हरम के दरवाज़े बंद होते थे पहले रात, चला गया जाके सो गया, ख्वाब में देखा कि सैयदुश्शुहदा के हरम में है और रसूल खुदा तशरीफ़ रखते हैं, इमाम अली भी तशरीफ़ रखते हैं। ऐसे में उसने देखा कि एक जवान आया, उसने रसूल खुदा की खिदमत में कहा, या रसूल अल्लाह मुझे गाजी अब्बास ने भेजा है एक बच्चे की सेहत की दुआ के लिए कि आप खुदा की बारगाह से उसे शिफा दिलवा दें। रसूल खुदा ने फरमाया कि इस बच्चे का वक्त पूरा हो गया है, कुछ नहीं हो सकता। वो जवान चला गया, थोड़ी देर बाद जवान फिर आया, कहा या रसूल अल्लाह गाजी अब्बास दोबारा फरमाते हैं कि आप खुदा की बारगाह में उसको शिफा दिलवा दें। रसूल खुदा ने वही जवाब दिया कि इसका वक्त पूरा हो गया है। वो आलिम कहता है मैंने देखा तीसरी दफ़ा गाजी अब्बास खुद आ गए, कैसे आए? कहा दोनों बाजू कलम है, आंख में तीर लगा हुआ है। और रसूल खुदा का कहा या रसूल अल्लाह मेरा नाम बाबुल हवाइज क्यों है?
या मेरा ये नाम हटा दें, लकब हटा दें, या इस बच्चे को शिफा दिलवा दें, इसकी माँ हमसे मुत्तसिल है। रसूल खुदा ने हाथ उठाए, कहा अली मैं दुआ मांगता हूँ, आप आमीन कहिएगा। ये आलिम ख्वाब से बुलंद हुआ, उठा, सो के उठा, हरम भागा। इसने खादिम से पूछा कोई हरम में है? कहा नहीं, हरम खाली है। कहा कोई है? कहा हाँ, नजफ का जो एक कबीला है ना, उसके सरदार का एक ही बेटा बीमार है, उसकी माँ रात से जरी के मुकाबले में बैठी हुई है। कहा दरवाज़ा खोलो। अंदर गया, आलिम अंदर गया और कहा बीबी जा, गाजी अब्बास ने तेरे बच्चे को शिफा दिला दी। बाबुल हवाइज है, हाजतों का दरवाज़ा है। खुदा सारे मरीजों को जिनके नाम लिए हुए उनको सबको शिफा अता फरमाए। हाँ आजाद आ रहा हूँ, मतलब भाई बाबुल हवाइज से हम भी कोई हाजत मांगे, हाजत कोई ना कोई तो मांगे, हम भी हाजत मांगे। खूब क्या हाजत, एक ही हाजत। हर साल जब भी तौफीक होती थी, जो कि चंद सालों से हो रही थी, वो करबला की ज्यारत थी अरबईन में, हमेशा जाकर मैं एक दुआ मांगता था, वो ये थी गाजी अब्बास की खिदमत में मुत्तसिल होकर उनसे तवस्सुल करता था कि जिस तरह आपने अपने वक्त की इमाम की अतात की, वैसी अतात हमें हमारे इमाम की करवा दे। बाबुल हवाइज है, हाजतों को पूरा करता है। आजादारण मोहतरम, अब हर हाल रोज़े आशूरा आया, रोज़े आशूरा बड़ा सख्त था। जब जो भी लड़ने जाता था तो गाजी अब्बास फौजों को दूर करते थे खेमों से। ऐसे में जुहैर इब्ने कैन से मुलाकात हुई। जुहैर ने कहा अब्बास एक बात कहनी है। कहा कि अभी वक्त नहीं है किसी बात का। कहा नहीं, आपके बाबा की एक बात याद आ गई। बाबा का नाम सुना तो अब्बास रुक गए। कहा क्या बात है? कहा आपको पता है ना आपके बाबा ने आपको किस दिन के लिए मांगा था? कहा अब्बास आज वही दिन है। हजरत अब्बास ने कहा तुम मुझे जोश दिला रहे हो? एक अंगड़ाई ली, घोड़े की लगामें टूट गई, एक वार किया, कई गर्दने जहन्नम वासिल, मगर इजाजत ना मिली अब्बास को। उल्मा बयान करते हैं, बहरहाल गाजी अब्बास ने कई दफा मौला से कहा मुझे लड़ने दें, मुझे इजाजत दें, तो कहते हैं इमाम ने ये फरमाया होगा कि अब्बास तुम हमारे लश्कर के अलमदार हो। लश्कर ही नहीं सिर्फ अलमदार है। लश्कर तो गया, सब सो रहा है। ऐसे में वो जो मशकीजा अलम के साथ है ना, वो उस बच्ची की याद दिलाता है। वो बच्ची जिसे अपने भाई की प्यास का ज्यादा एहसास था, जिसने भाई की प्यास के लिए चचा को भेजा, लेकिन यकीनन उस बच्ची ने फिर कभी पानी ना मांगा होगा। एक पानी लेने मेरा चचा गया, वापस नहीं आया। हाँ आजादारम, इमाम ने पानी की इजाज़त दे दी, पानी की इजाज़त लेने चले मशकीजा, पहुँच गए गाजी अब्बास, रोक नहीं पाए। हजरत ने रास्ते में कई लोगों को जहन्नुम वासिल किया, पानी तक पहुँचे, पानी को हाथ में उठाया। पानी जब हाथ में आया तो 20 साल पुरानी वसीयत याद आई। कौन सी वसीयत? 21 मुहर्रम की रात है, इमाम की आखिरी रात है कूफा में, सब भाइयों को बुलाया है, अब्बास को अलग बुलाया। अब्बास एक वक्त आएगा तुम पानी तक पहुंच जाओगे, मगर याद रखना अब्बास, हुसैन प्यासा होगा,
اللہ اکبر. بھائی با وفا ہے، ایثار، قربانی، اطاعت، یہ سارے نام ہی عباس کی وجہ سے ہیں. وفا اتنا خوبصورت نہ ہوتا اگر عباس کے ساتھ نہ جڑتا. عباس کے ساتھ جڑا ہے تو وفا بھی کیا خوبصورت ہو گیا. پانی کو پانی پہ مار دیا، مشکیزہ بھرا، دیر لگ گئی. کیوں؟ مشکیزہ بڑا خشک تھا، بھرا، رکھا امید خیموں تک. پانی امید ہے خیموں تک. عباس چلے، انہوں نے روکنا چاہا، نہ روکا. دایاں بازو شہید، بایاں بازو شہید، نہ علم گرا، نہ مشکیزہ چھوڑا. اٹھ اٹھ کے دیکھتے رہے خیمے کتنی دور ہیں. اٹھ اٹھ کے، کیوں؟ کیونکہ یہ پہنچانا ہے نا، با وفا ہے، امید ہے، یہ امید ہے جو جا رہی ہے. دشمن نے کہا کون سی طاقت ہے جو عباس کو روک نہیں سکتی؟ تو ایک نے مشکیزے کی طرف اشارہ کیا، تیر مشکیزے پہ نہیں لگا، امیدوں کا پانی پھر گیا. اللہ، یہی تو امید تھی، یہی تو امید تھی. گھوڑا بھی با وفا، اس نے بھی رخ موڑ لیا. کیوں؟ جانتا تھا کہ بغیر پانی کے عباس خیموں میں نہیں جائے گا. اسی اثنا میں ایک تیر آیا جو آنکھ میں لگا. بس اب پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جب کوئی چیز آنکھ میں آتی ہے، سمجھنے کی ضرورت ہے. اللہ اکبر. اسی ارسنا میں ایک گرز آیا، ایک عالم دین بڑے مصائب پڑھتے تھے عباس کے. حضرت عباس خواب میں آئے، کہا تو ہمارے مصائب نہیں پڑھتا؟ کہا مولا پڑھتا تو ہوں. کہا نہیں، تم یہ نہیں پڑھتے، ہم زین سے زمین میں آئے کیسے؟ اللہ، یہاں بھی کہنے کی ضرورت نہیں ہے. جب کوئی اونچائی سے نیچے آتا ہے تو ہاتھوں کے سہارے. اللہ اللہ اللہ. بس عزاداران محترم، عباس آ گئے، کیسے آئے نہیں پتا، آ گئے. اسی اثنا میں میرا چوتھا امام فرماتا ہے کہ میں نے اپنے بابا کو دیکھا، بابا نے کمر پکڑی ہوئی ہے اور کہا ان کسارا ظہری، میری کمر ٹوٹ گئی. عباس گرے، حسین کی کمر ٹوٹ گئی. اب جب کوئی اور گرتا تھا تو امام بڑی تیزی سے جاتے تھے. کیوں؟ کیونکہ خیموں میں عباس تھا. اب کیسے جائے؟ ایک نگاہ عباس پہ ہے، ایک نگاہ خیموں پہ ہے. اللہ بھائی پہنچ گیا، آپ نے گریہ کیا، خدا آپ کو اس کا اجر دے، آپ کو باب الحوائج کربلا کی زیارت کروائے. عزاداران محترم، بڑا کریم ہے، کریم ہے، یہ علی کا فرزند ہے، یہ آسان نہیں ہے. اس کا دروازہ بڑا وسیع ہے، یہ حسین کے ساتھ ہے، اس کا معاملہ کوئی اور ہے کائنات میں. اسے جو سمجھ گیا وہ پرواز کر گیا. ہاں عزاداران محترم، بس میرا مولا پہنچ گیا، آخری لمحے آپ کو زحمت دی، آپ نے بڑا گریہ کیا، زانو پر سر رکھا، خون صاف کیا. اطاعت اتنی ہے، وصیت نہیں، درخواست کر رہا ہے. کیا علماء بیان کرتے ہیں کہ درخواست کی، کیا کہا؟ میرے بدن کو خیموں میں مت لے کے جانا. اب علماء بیان کرتے ہیں کہ کیوں، کیا وجہ ہے؟ آپ کو پتا ہے نا، ایک ہی بدن ہے، باقی سارے گنجے شہدا میں ہیں، سب وہیں. علی اصغر سینے پہ سو رہے ہیں، علی اکبر قریب ہیں، باقی سب یہیں ہیں. صرف حضرت حور کو قبیلے والے لے گئے تھے تو دور ہے،
सिर्फ ये वाहिद है जो उधर नहीं गया। उलमा कहते हैं क्योंकि बावफा बगैर पानी के बदन भी नहीं जाना चाहता था, मगर अल्लामा ने जो तावील बयान की वो इससे बड़ी है। कहा क्योंकि अताज गुजार है, मुती है, बावफा है, जानता है मेरा मौला कई दिन का प्यासा सुबह से लाशें उठा रहा है, मैं अपने बदन को उठाने आजादारा ने मोहतरम छोड़ दिया, अलम उठाया, बस आखिरी जुमले अलम उठाया, खेमों की तरफ चल दिए। अब छोटे छोटे बच्चे और वो एक बच्ची उस अलम को देख रहे, अलम करीब आ रहा है ना, इसी उम्मीद पे चचा अब्बास आ रहे हैं, चचा अब्बास, अम्मू अब्बास, पानी आ रहा है, अम्मू अब्बास। मगर जैसे ही करीब आए तो क्या देखा, अलम बाबा के हाथ में है। बच्ची ने कहा बाबा अम्मू अब्बास। कहा अम्मू अब्बास नहर किनारे सो गए। الا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون। परवरदिगार इमाम ज़माना के ज़हूर में ताजील अता फरमा, हमें उनके नासरों के मददगारों में शुमार फरमा। परवरदिगार हमारी इस इबादत को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। जो मरीज़ हैं गाज़ी बात के सदक़े शिफाए कामला और आजला अता फरमा। परवरदिगार जहाँ भी मजलिस मातम जुलूस अदादारी है उन सब की जान माल इज़्ज़त आबरू की हिफाजत फरमा। परवरदिगार हमारे मुल्क पाकिस्तान को इज्जत इस्तेहकाम अता फरमा, इसके दुश्मनों को नेस्त और नाबूद फरमा, मुसलमानों को आपस में इत्तेहाद मोहब्बत के साथ रहने की तौफीक अता फरमा, मोमिनीन में आपस में मोहब्बत के साथ रहने की तौफीक अता फरमा, और जो भी ये फितने साजिशें कर रही हैं परवरदिगार उनको नेस्त और नाबूद फरमा। परवरदिगार हमें कोई गम न दे सिवाय गमे हुसैन के। परवरदिगार हमें इस मजलिस मातम आज़ादारी से अपने वक्त के इमाम तक पहुँचने की तौफीक अता फरमा। हमें इमाम के लिए अपने घरों को आमादा करने की तौफीक अता फरमा। जहाँ जहाँ भी मुसलमान अपनी आज़ादी की जंगें लड़ रहे हैं उन्हें कामयाबी अता फरमा। इस्लाम के दुश्मनों को नेस्त और नाबूद फरमा। परवरदिगार हमें और इस हमारे घरों को कुरान की तिलावत से मुनव्वर फरमा। हमारे मरहूमीन की अहले बैत के सदक़े में शफाअत नसीब निया फरमा। परवरदिगार हमें हज उमरा और ज़ियारात की तौफीक अता फरमा। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुकना ज़ियारतुल हुसैन फिद दुनिया व शफ़ातहु फिल आखिरा। सलावात भेजे मोहम्मद वा दुश्मन को भी हुसैन के पानी पिलाएंगे। रोज़े अज़ल की रात है जो वादा निभाएंगे। फातिमा के लाल तेरा मनाएंगे। फातिमा के